मेरे सामने एक वीडियो आई जिसमें एक डॉक्टर साहब बता रहे थे नो ऑयल कुकिंग के बारे में, यानी जब आप सब्जी बनाते हैं तो उसके अंदर किसी भी तेल का इस्तेमाल ना करें और पानी में मसालों को भूने, पानी में प्याज और टमाटर को भूने। तो उन्होंने क्या तर्क दिया कि आप उसको तेल को लीजिए और उसको चख के देखिए, उसमें कोई स्वाद नहीं होता। तो क्यों हम तेल को खाए जा रहे हैं? वो हमारी हेल्थ के लिए अच्छा नहीं होता। लेकिन मैं आप सबको ये बताना चाहता हूँ कि आप खुद से डिसाइड करिए क्या सही है और क्या गलत। सबसे पहली चीज, ऑयल न्यूट्रिशन के लिए हम खाते हैं। दूसरी चीज, ऑयल से वात के रोग नहीं होते। तीसरी चीज, ऑयल आपकी स्किन के लिए अच्छा होता है। चौथी चीज, आपके जॉइंट्स के लिए अच्छा होता है, लुब्रिकेशन का काम करता है ऑयल। जब आप तेल खाना बंद कर देंगे, आपके जॉइंट्स पेन करेंगे, आपके घुटने पेन करेंगे, तब यही डॉक्टर साहब आपको बोलेंगे कि आपके घुटनों में तो ग्रीस खत्म हो गया है क्योंकि आपने तेल खाना बंद कर दिया। तो आप खुद से डिसाइड करिए कि क्या सही है और क्या गलत है, क्योंकि हर इंसान जिसके नाम के आगे डॉक्टर लिखा हुआ है जरूरी नहीं कि वो समझदार है। हमारे पूर्वजों ने बहुत सोच समझकर खाने के अंदर तेल को इंक्लूड किया है क्योंकि हमारी बॉडी को उस चीज की जरूरत है। बहुत सारे